आज़ुबल रिजी बसम्स अल्किल मेरा नाम सलमान दुरानी है तकदीर और नसीब के अंदर क्या फ़र्क़ है ये ज़िंदगी का बहुत अहम और बहुत ख़ूबसूरत सवाल है और बहुत अहम सवाल है जिसमें हमारी उम्र के लोग भी कन्फ़्यूज़ होते हैं और जो जैन जी जो नई नई बड़ी हो रही है वो तो यकी कन्फ़्यूज़ है देखिए तकदीर वो होती है जिसमें अल्लाह ताला का तयशुदा जो मंसूबा होता है वो आपकी ज़िंदगी के ऊपर इम्प्लीमेंट हो जाता है और नसीब वो होता है जो कि इंसान अपनी मेहनत से बनाता है इसको अगर हम थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे ना तो ये इतना अहम सवाल आपके भी दिमागों में क्लियर हो जाएगा और आप अपने बच्चों को या अपने छोटों को या अपने आसपास वाले लोगों को भी एजुकेट कर सकते हैं तकदीर अल्लाह इज़्ज़त का वो तयशुदा मंसूबा होता है जिसमें अल्लाह ताला ने वो फ़ैसले किए हुए होते हैं और वो आगे पीछे नहीं होते हैं यानि अल्लाह ने हर इंसान के लिए जो फैसले किए हुए हैं और मुकर्र किए हुए हैं वही होंगे जैसे कहाँ पैदा होगा कब मरेगा कितना इसका रिस्क है कितनी इसकी औलादें हैं इसके माँ बाप कौन होंगे किस जगह पैदा होगा यानी इसकी रूह जब आसमान से उतारी जाएगी तो किसके किस में उतारी जाएगी क्या वो पाकिस्तान में होगा इंडिया में होगा बांग्लादेश में होगा अमेरिका में होगा कैनेडा चाइना कहाँ होगा ये कितनी उम्र पाएगा किन अपनी आजमाइशों से गुजरेगा ये सब तकदीर के हिस्से में आ जाते हैं यानी ये चीज़ अल्लाह के इल्म के मुताबिक जो कि अल्लाह रब्ल को पहले से इल्म था वो लिखा गया है वो तकदीर है और इसी तकदीर के अंदर अल्लाह इज़्ज़त ने उस इंसान के लिए यानि मेरे आपके जितने भी इंसान हैं इनकी तकदीर में जो इम्कानात रखे हैं ये इम्कानात इंसान की चॉइस के ऊपर यानि फ्री विल के ऊपर इंसान अपनी चॉइस जो करता है वो इंसान का नसीब बन जाता है आसान है समझिए बात नहीं समझे दोबारा बताता हूँ अल्लाह ताला की तकदीर जो कि पहले से ठोस बुनियादों पर लिखी हुई है उसके अंदर अल्लाह इज़्ज़त ने जो आसानियाँ रखी हैं इम्कान रखे हैं उन इम्कान को इंसान अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो चूज़ करता है जो चॉइस है उसकी जिसे हम फ्री वेल पर कहते हैं उसके ज़रिए जो रिज़ल्ट उसको निकलता है वह उसका नसीब होता है अगर हम इसकी मिसालें लेते हैं तो हम दो स्टूडेंट्स को इसमें लेंगे एक जो बहुत ही ज़्यादा पढ़ा है और एक उसने तो सरसरी तौर तो पर इम्तहान की तैयारी की आखिरी दिनों में जाके पेपर का उसको होश आया और उसने फिर पेपर की तैयारी की ये जो आखिरी दिनों में पेपर की तैयारी करने वाला है और जिसने बहुत ज़्यादा तैयारी की ये इनकी फ्री विल फ्री थी फ्री चॉइस थी अल्लाह ताला ने इनकी तकदीर के अंदर वो ऑप्शन रखा था कि भाई तुम्हारी मर्जी है तुम जो भी कर लो तो इस ऑप्शन को दोनों ने अपनी अपनी फ्री विल के तहत चूज़ किया जिसने ज़्यादा तैयारी की वो टॉपर्स में चला गया और जिसने तैयारी ना होने के बराबर किया तो वो पास हो गया या फेल हो गया ये इनका नसीब था इनकी चॉइस थी ये फ्री विल पर आ जाता है तो ये नसीब है आपका जो भी अमल आप अपनी मर्जी से करेंगे वो आपके नसीब में आ जाता है इतनी सी बात है अब इसको कराम ने इतने मुश्किल मुश्किल अल्फाज में हमेशा की तरह अपनी रोह झाड़ने के लिए तकदीर मोल तकदीर मुबरम इस किस्म की चीज़ें घड़ी हैं उसकी वजह से हम जैसे लोग भी कन्फ्यूज़ हो जाते थे तो नई जनरेशन जी जो कि अब हमारी जगह रिप्लेस हो रही है वो क्यों नहीं कन्फ्यूज़ होगी वो तो फिर कहेगी भाड़ में जाइए सारी चीज़ें इसलिए आसान अल्फाज में आसान मिसालों के साथ हमारी जनरेशन को समझाना बताना चाहिए जो कि हम नहीं कर रहे हैं अपना काम तरीके से और इस तकदीर के मामले में ही अल्लाह इज़्ज़त ने बहुत आसान मामलात रखे हैं मगर क्योंकि हमारा इल्म उस चीज़ को अहता नहीं कर पाता है, तो इसलिए हम बहुत तेज़ी से कंफ्यूज हो जाते हैं और जब हम जैसे माँ बाप ही कंफ्यूज हो जाते हैं तो अगली जनरेशन को हम क्या समझाएंगे, क्या सिखाएंगे इसको हम एक दफ़ा और थोड़ा सा रिपीट कर लेते हैं याद रखिएगा कि अल्लाह इज़्ज़त ने अपने इल्म के ज़रिए यानी अल्लाह को पहले से पता था कि ये बंदा या मेरी ये बंदी क्या करने वाले हैं तो लोहे महफूज में, में। कलम से पहले ही उसने उन्होंने लिखवा लिया था जिसमें सराह कलम आई है कि अल्लाह को पता था कि सलमान ने दुनिया में जाने के बाद क्या करना यह अल्लाह को पहले से इल्म था यह अल्लाह का फ़ैसला नहीं था अल्लाह को पता था तो अल्लाह ने क़लम से लिखवा दिया कि लिखो इसके बारे में तो जो कुछ अल्लाह ताला ने लिखवाया है ना वो अल्लाह ने नहीं कराया है वो अल्लाह को पता था कि मैं अपनी फ्रीवेल के मुताबिक क्या काम दुनिया में जा करूँगा वो चीज़ लिखी हुई है तो जो वो चीज़ लिखी हुई है वो हम अपनी गलतियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर डाल देते हैं कि ये तो अल्लाह का फैसला था नहीं अल्लाह का फैसला नहीं था ये हमारी अपनी चॉइसेस थी जो हमने दुनिया में आके की थी फ्री विल के तहत तकदीर मोल्क और उमर यानी हम समझ लें नसीब और तकदीर का मामला जो है वो अलग अलग है बहुत बारीक सफर के इन दोनों के बीच में तकदीर वो जो अल्लाह ने अपनी मर्जी के तहत किया वो चेंज नहीं होगी और नसीब वो जो हम अपना खुद बिल्डअप करते हैं बनाते हैं हमें मिलता है जो चॉइस तकदीर से थी उसी में हम अपना बिल्डअप करते हैं तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें और इस नसीब के मामले में ही पूछा जाएगा आखरत के ये कि तुमने ये क्यों किया और क्यों नहीं किया वो तकदीर के फैसले नहीं होंगे वो तकदीर का फैसला अलग होता है और तकदीर के इस फैसले के ऊपर क्यामत के मामला खड़े नहीं होंगे क़्यामत के ऊपर मैंने दो वीडियोज़ बनाई हैं जो कि पुलिस सिरात के बाद से हैं कि पुलिस सिरात के बाद जब जन्नत में हम दाखिल हो रही तो उसकी वीडियो देख लीजिएगा थमनील मौजूद है इन यहाँ पर आपके सामने थमनील आ जाएगा और इसका शॉर्टकट शौ, कट ये यहाँ पर है मौजूद और एंड ऑफ द वीडियो भी आप देख लेंगे यानी तकदीर अल्लाह की तरफ से तयशुदा मंसूबा होता है और उस मंसूबे का जो नतीजा जो इंसान अपनी मर्ज़ी से चूज़ करता है वो नसीब होता है इसी तरह इंसान के अमल से इंसान का नसीब बनता है जबकि तकदीर इल्म इलाही से ताल्लुक़ रखती है और तकदीर के मामला में अल्लाह ताला की तरफ से पहले से फैसला हुआ होता है और वो लिखा हुआ है वो होना ही होना है वो बदला नहीं जाएगा और जबकि नसीब के मामला वक्त के साथ साथ हल्के हल्के जाहिर होते हैं इंसान की अपनी चॉइस से नसीब इंसान का अपना चॉइस है और इसी नसीब के तहत ही इंसान से ये पूछा जाएगा कि उसने दुनिया में अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी थी इस पे जैसे मैंने अभी कहा कि क़यामत के दिन पूछा जाएगा और ज़िंदगी और मौत का मामला फैसला है, ये तकदीर पर है कि कब जिंदा होगा कब मरेगा ये हमारा सिस्टम तकदीर से जा जुड़ जाता है यानी तकदीर अल्लाह का फैसला है और नसीब इंसान का अपना अमल होता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने अल्फ़ाज़ों से इंसान को बहुत आसान अल्फ़ाज़ में सूरह कमर की आयत नंबर फोर्टी नाइन में ये बताया है कि हमने हर चीज़ को एक अंदाजे के मुताबिक पैदा किया है अंदाजे के मुताबिक पैदा के लिए उन्होंने इस्तेमाल लफ्ज़ किया है बेक़दर यानी तकदीर और इसी आयत से पता चल जाता है कि अल्लाह इज़्ज़त ने इस कायनात के अंदर हर चीज़ एक हिसाब किताब के साथ जोड़ के पैदा किए है, है, ये ऐसे ही इस दुनिया नहीं कायम हो गई है ये कायनात अल्लाह इज़्ज़त के इल्म और इरादे से तयशुदा है इंसान और इस कायनात की ज़िंदगी इंसान का रेस, इंसान की उम्र इस कायनात की उम्र, इस कायनात की मौत इस इंसान की मौत यानि कायनात की मौत से मुरादे क़यामत और तमाम चीज़ें ये अल्लाह इज़्ज़त के इल्म के अ में और उनकी तयशुदा एक स्कीम है उनका एक प्लान है उसके तहत ही ये सब कुछ है ये सारा तकदीर से जुड़ जाता है और नसीब के बारे में अल्लाह रब्ज़त क़ुरान पाक में फरमाते हैं लहा माँ का सबक व अलहिया माँ का सबक जो भी शख्स जो कुछ अपने लिए करेगा वो उसी के लिए होगा वो अगर नेकी करेगा तो उसके लिए होकर बुराई करेगा तो भी उसके लिए ये आ जाती है नसीब ये इंसान का नसीब है यानी तकदीर और नसीब दोनों के ऊपर कुरान पाक में आ जाते हैं इस मामले में रसोल्ला सल्ला वसल्लम की भी इर्शादत अहदीसों में फैले हुए हैं इसमें से सिर्फ मैं दो हदीसें आपको कोट करके बात को ख़त्म करता हूँ तकदीर के अंदर इंसान के जो कुछ भी शामिल है जो कुछ भी लिखा हुआ है इंसान को उसकी जद्दोजहद करनी चाहिए अल्लाह का शाद ग्ररामी है सही मुस्लिम की हदीस नंबर टू सिक्स फाइव फ़ाइव है आई थिंक रसोल्ला सल्ह सल्लम ने इस बारे में बिल्कुल वाजफ़ फ़रमाया था कि हर चीज़ अल्लाह की मुकर करदा है तो इसके ऊपर साहबा कराम अक्सर बहस व मुबाशा करते तो रसोल्ला सल्ला वसलम उनको मना करते थे कि तकदीर के मामला में इतना ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं हो क्योंकि तकदीर का मामला बहुत सेंसेटिव है तो उसको उतना ही समझो जितना समझाया गया उससे आगे जाने की ज़रूरत नहीं है तो इस आयत के लिए रसोल्ला सल्ल वसलम की यह हदीस कवर करती है सही मुस्लिम की हदीस टू सिक्स फाइव फाइव जबकि दूसरी हदीस सही बुखारे की फोर नाइन फोर नाइन है उसके अंदर रसोल्ला सलाह वसलम का शाद ग्रामी है कि कोशिश करते रहो तो तुम्हारे लिए वो चीज़ आसान कर दी जाएगी जो चीज़ तुम तलब करना चाहते हो वही कुरान की जो दूसरी आयत है यानि जो निकी करेगा वो उसके लिए है और जो बुराई करेगा वो भी उसी के लिए है तो याद रखिएगा कि अल्लाह इज़्ज़त ने ये फ्री विल दे दी है इंसान को नसीब की और इसी नसीब के ऊपर ही सारा गेम चलेगा ये जो दूसरी हदीस सही बुखारी की फोर नाइन फोर नाइन मैंने अर्ज़ की ये फोर नाइन फोर नाइन हदीस में साहब कराम ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था ये रसोल्ला जब अल्लाह ताली ने हर चीज़ तकदीर के मामले में लिख दी है तो फिर हम मेहनत क्यों करें मुशक्क़्त क्यों उठाएँ तो अल्लाह के रसूल सल्ला वसम ने फरमाया था कि हर शख्स का हर शख्स का इस दुनिया में जो भी आएगा हर शख़्स का ठिकाना जन्नत या जहनुम लिखा जा चुका है और इसी बात के ऊपर ही साहबा ने यह सवाल उठाया था कि भाई हम फिर क्यों ना तकदीर के ऊपर भरोसा कर लें तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साहबा को ये फरमाया था कि अपना अमल करते रहो क्योंकि अल्लाह ने हर इंसान को पैदा किया और अपने इल्म से आता इल्म से लिख दिया था लोहे महफूज के अंदर कि कौन दुनिया में जाके क्या करेगा क्योंकि वो अल्लाह को पहले से पता था कि ये बंदा ये जाके करेगा अल्लाह ताला का फ़ैसला नहीं था वो ये फ्री विल पे इंसान ने जो करना है वो लिखा हुआ है यानी मैंने अब ज़िंदगी में जो कुछ करना है वो मेरे लिए लिखा हुआ है वो मेरी अपनी चॉइस है वो अल्लाह को पहले से पता था तो वही लिखा गया है तो वो चीज़ जो है वो इसलिए रसोल्ला ने फरमाया था कि तुम अपना अमल करते रहो अगर तुम नेक होगे तो तुम नेक ही की काम करोगे दुनिया में और अगर बद हो गए तो बदबकी के ही काम करोगे और उस अमल की तोफ़ी तुम्हें मिलती रहेगी क्योंकि वो तुम्हारी अपनी च्वाइस है जो कुरान पाक में थे ना जो जो करेगा वो उसी का होगा उस पर अल्लाह ताली उसको सपोर्ट करता है जो जो करना चाहता है तो अल्लाह ताली कभी भी किसी के काम रोकता नहीं है तो अगर मैंने बदी के काम करने हैं तो अल्लाह ताला मुझे उसी की तोफ़ी देगा अगर मैं नेकी के काम करूंगा तो अल्लाह ताला मुझे उसी की तोफ़ी करेगा क्योंकि वो नसीब वो फ्री विल मेरी थी तकदीर नहीं थी वो तकदीर वो है जो अल्लाह की तरफ़ से फिक्स हुई हुई है तो इंसान अपनी मर्जी के तहत ही अपनी आखरत बनाता है दुनिया या आखरत के जो दोनों मामलाते हैं वो इंसान के अपने ही हाथ में वो क्या करना चाहता है मेरे नसीब में जो पैसा है जो एक लंबी एक तवील हदीस है रसोल्ला की कि जब मैं अपनी माँ की पेट में चौथे महीने में था और मेरी रूह को आके जब फूका गया था मेरी माँ के पेट में उस वक्त ही फरिश्ते ने मेरी वो तकदीर लिख दी थी अल्लाह ताला से पूछ पूछ के तवील हदीस है वो तो मेरी नसीब में जो मेरा पैसा है वो मुझे उतना ही मिलेगा जो है उससे ज़्यादा मैं नहीं कमा सकता ये बहुत आसान सा है इस चीज़ को समझ लें और अपनी नेक्स्ट जनरेशन को इस चीज़ को एजुकेट करें क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत कन्फ्यूज़ हैं अपना अपने, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा इन फिर अगली वीडियो में मुलाकात होती है रहमतुल्लाहि व बरकातहू